And welcome to our today's video, in which we are going to discuss our chapter number 8 of geography, which is human environment interactions, the tropical and the subtropical regions. So now let us start reading the chapter. Renuka was excited. Shrikant uncle was home after a gap of nearly 4 months. बाहर रहने के बाद वो घर आए थे. And he was a wildlife photographer. Wildlife photographer का मतलब होता है जो wildlife मतलब जो भी जंगल वगैरह you know जो भी फाउना वगैरह होता है जंगल का उसकी मतलब फोटो वगैरह खींचते हैं. फॉर एग्जांपल एनिमल्स की, प्लांट्स की, और यू कैन से दैट नेचुरल ब्यूटी की. एंड रेनिकाज इंटरेस्ट इन वाइल्ड लाइफ एंड फॉरेस्ट बिगेन एट एन अर्ली एज. के उसके मतलब अंकल भी वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर थे, इसलिए उसका भी इंटरेस्ट वाइल्ड लाइफ में ही था. एंड व्हेन हर अंकल इंट्रोड्यूस हर टू बुक्स ऑन नेचर, बिकॉज देयर आर सो मेनी बुक्स रिटन ऑन नेचर, तो फिर क्या वो उसका भी ध्यान गया, ठीक है, जो नेचर के ऊपर जो बुक्स लिखी हुई हैं. And pictures of distant lands and people who lived there always fascinated her. कि उसका मतलब ध्यान इसकी तरफ गया कि मतलब बहुत सारे different different मतलब lands हैं और वहाँ पर जो different different people रहते हैं उस वो मतलब उसको देख के बड़ी मतलब खुशी होती थी. She was very fascinated of it. And in these pictures, Renuka, you can see people from different parts of the world, some from dry deserts, some from frozen lands, and some from hot, wet rainforests. They look so different from me, observed Renuka, because they all are from different landforms, or you can say from different places, and they may look different, but they share some basic needs of life, like as food, clothing, shelter, which are the common needs, जो हमें भी चाहिए, ठीक है? Explain Shrikant uncle, and their children do the same things as we probably do, कि वो भी हमारे जैसे ही करते हैं जो हम लोग करते हैं, and वो भी games play करते हैं, वो भी खेलते हैं, ठीक है, वो भी makeup करते हैं, वो भी sing करते हैं, वो भी dance करते हैं, और families को help करते हैं, ठीक है, जो बाकी जो things होती हैं and that need to be done. So they live closer to nature. Closer to nature का ये meaning है कि वो मतलब nature के बहुत ज़्यादा करीब रहते हैं and very early in their lives have learned to care for nature. कि उन्होंने मतलब अपनी life के पहले दिनों में ही सीख लिया था कि nature की care कैसे करते हैं, ठीक है. And they learn how to catch fish and how to collect materials from forest etc. तो इसलिए वो nature से connected हैं. In chapters 8, 9 and 10, you will learn about the life of people in different natural regions of the world. के natural जो regions होते हैं different, वहाँ पर जो people's की life होती है वहाँ पर लोग कैसे रहते हैं. So life in the Amazon basin. So before learning about the Amazon basin, let us look at the map. Notice that the tropical region lies very close to equator. कि जो tropical region होता है वो ना वो equator के मतलब नज़दीक होता है. And so it is referred to as equilateral region. अभी देखो वो tropical जो आपके areas होते हैं वो equator के नज़दीक होते हैं, इसलिए हम लोग उसको क्या बोल देते हैं, equilateral region बोल देते हैं. And the river Amazon flows through this region. And जो equilateral region है यहीं से क्या है, जो आपका Amazon river है वो भी बहता है. Notice how it flows from mountain to the west and reaches the Atlantic Ocean to the east. Okay, it flows from the mountains to the west and reaches Atlantic Ocean to the east. कि वो west से बहता east तक आ जाता है. कि जो west में क्या है आपके, west में है आपके mountains and फिर Atlantic Ocean जो है वो आपका Atlantic Ocean east में है, तो वहाँ तक पहुँच जाता है, ठीक है, बहता जो आपका Amazon River है. And the place where a river flows into another body of water is called a river's mouth. के जहाँ से एक जो आपका water body है या फिर जो भी एक river है वो बाकी किसी water body में मतलब क्या बोल सकते हो आप उसको इंटरकोर्स कर जाता है, उसको हम लोग रिवर का माउथ बोल देते हैं, ठीक है, दैट इज़ कॉल्ड और दैट इज़ रेफर्ड एज रिवर्स माउथ. एंड न्यूमरस ट्रिब्यूटरीज जॉइन द अमेजॉन रिवर टू फॉर्म अमेजॉन बेसिन. सो एट फर्स्ट इट इज़ जस्ट अमेजॉन रिवर, बट आफ्टर दैट एज इट फ्लोज थ्रू वेस्ट टू ईस्ट, तो बहुत सारे रिवर्स एंड बहुत सारे यू नो लेक्स वगैरह उसमें जुड़ते जाते हैं, जिससे क्या बन जाता है, अमेजॉन बेसिन. And the river basin drains portions of Brazil, parts of Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia and a small part of Venezuela. Okay, ये सब जो areas हैं ये इसके अंडर आ जाते हैं, ठीक है. And name the countries of the basin through which the equator passes. Okay, अभी यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको उन countries के नाम दे देने हैं जिनके through equator pass करता है. आप मैथ में देख के खुद भी find out कर सकते हो. Okay. एंड हाँ, यहाँ पे मुझे एक इंपॉर्टेंट टर्म मिली है विच इज़ ट्रिब्यूटरीज. ये आपको याद रखना पड़ेगा कि ट्रिब्यूटरीज होते क्या हैं. सो दीज आर द स्मॉल रिवर दैट जॉइन द मेन रिवर. द मेन रिवर अलॉन्ग विद ऑल इट्स ट्रिब्यूटरीज दैट डैम दैट ड्रेन एन एरिया फॉर्म्स द रिवर बेसिन और द कैचमेंट एरिया. द अमेजॉन बेसिन इज द लार्जेस्ट रिवर बेसिन इन द वर्ल्ड. तो क्या होता है, ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं, ये छोटे छोटे रिवर्स होते हैं जो आगे जाके जो मेन रिवर होता है उसमें मिल जाते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ आई टेल यू द
दैट दिस इज़ द अमेजोन रिवर. ठीक है, ये है आपका अमेजोन रिवर. तो इसमें क्या करते हैं, जो छोटे छोटे रिवर्स हैं इसमें जाके मिल जाते हैं, एंड इसलिए फिर क्या हो जाता है, वो एरिया रिवर बेसिन बन जाता है जहाँ पे रिवर्स ज्वाइन कर जाते हैं. ठीक है, एंड जो अमेजोन बेसिन है ये सबसे बड़ा बेसिन है वर्ल्ड में, कि इसमें ही सबसे ज़्यादा जो रिवर्स हैं आके मिल जाते हैं. ओके, द नेक्स्ट वन इज़ क्लाइमेट. सो व्हाट इज़ बेसिकली क्लाइमेट, एज यू नो द अमेजोन बेसिन स्ट्रेचेज डायरेक्टली ऑन द इक्वेटर एंड इज कैटेगराइज बाय बोथ हॉट एंड वेट क्लाइमेट. अभी देखो इक्वेटर में ना बहुत कन्फ्यूजन होती है कि इक्वेटर में क्या होता है, क्लाइमेट हॉट भी होता है मतलब एंड वेट भी होता है, कि गीला गीला सा यू नो मॉइस्चराइज सा क्लाइमेट होता है, एंड क्लाइमेट थ्रू आउट द ईयर, कि हॉट एंड वेट क्लाइमेट होता है थ्रू आउट द ईयर पूरे साल में, एंड बोथ डे एंड नाइट आर ऑलमोस्ट इक्वली हॉट एंड ह्यूमिड, के गर्मी भी उतनी होती है एंड जो ह्यूमिडिटी होती है वो भी उतनी ही होती है एयर में, एंड द स्किन फील स्टिकी. मतलब क्या बोल सकते हो, जैसे आपको मॉनसूनस में चिपचिपाहट नहीं होती स्किन पे, वैसे करके ही रहता है वहाँ पे हमेशा इक्वेटर में, एंड इट रेन्स ऑलमोस्ट एवरी डे. कि इक्वेटर में मैंने आपको बोला था बहुत ही मॉइस्चराइज सा क्लाइमेट रहता है, इसलिए वहाँ पे मतलब रोज़ बारिश होती है, बारिश होना वहाँ पे आम बात है. ठीक है, एंड दैट टू विदाउट मच वार्निंग, बिना वार्निंग के आ जाती है वहाँ पे रेन, एंड द डे टेम्परेचर्स आर हाई विद वेरी हाई ह्यूमिडिटी, कि बहुत ज़्यादा हाई ह्यूमिडिटी होती है एंड जो वहाँ का टेम्परेचर होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है, एंड एट नाइट द टेम्परेचर गोज़ डाउन बट द ह्यूमिडिटी रिमेन्स हाई. कि चाहे ही जो नाइट है उस पर टेम्परेचर जो है डाउन चला जाता है, बट जो ह्यूमिडिटी है वो सेम ही रहती है एज डे. सो नाउ वी विल स्टडी अबाउट रेन फॉरेस्ट, एंड एज इट रेन्स हैविली इन दिस रीजन, के जो इक्वेटोरियल रीजन है उसमें जैसे कि आपको पता है कि ज़्यादा रेन होती है तो क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है थिक फॉरेस्ट होते हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब घने फॉरेस्ट होते हैं बिकॉज यहाँ पे बहुत रेन होती है. सो द फॉरेस्ट आर इन फैक्ट सो थिक डेंस दैट रूफ क्रिएटेड बाई लीव्स एंड ब्रांचेस डज नॉट अलाउ द सनलाइट टू रीच द ग्राउंड. अभी क्या होता है, जो रूफ मतलब जो ऊपर वाला, मान लो ये यहाँ पे आपके पेड़ रखे हुए हैं, तो जो इनका ऊपर वाला पार्ट होगा, एक मतलब रूफ सी फॉर्म कर लेंगे ना, लीव्स इतने ज़्यादा मिलजुल के, तो वो जो एक तरह की छत क्रिएट करते हैं वो इतने ज़्यादा घनी होती है कि उसमें से सनलाइट भी पास नहीं कर पाती है. ठीक है, सो ओनली शेड टॉलरेंट वेजिटेशन मे ग्रो हेयर, कि जो शेड टॉलरेंट मतलब जो बिना सनलाइट के भी ग्रो कर सके, बिकॉज सनलाइट नीचे तक नहीं पहुँचती है, इसीलिए वो वाली वेजिटेशन जिससे ज़्यादा मतलब सनलाइट की ज़रूरत ना हो वो यहाँ पे ग्रो करती है. एंड द रेन फॉरेस्ट इज रिच इन फाउना, के बहुत सारे बर्ड्स एंड एनिमल्स एंड यू नो अलग अलग तरीके के ट्रीज़ होते हैं. सो बर्ड्स सच एज टाउकैंस, ये देखो ऐसा बर्ड होता है, आपने इसको ज़रूर देखा होगा अगर आप इंसाइक्लोपीडियाज वगैरह रीड करते हो, तो जो टाउकैंस जैसे बर्ड होते हैं, हमिंग बर्ड्स होते हैं छोटे छोटे, बर्ड ऑफ पैराडाइज विद योर ब्रिलियंटली कलर्ड प्लूमेज. अभी बर्ड ऑफ पैराडाइज आई डोंट नो इफ़ यू हैव हर्ड अबाउट इट और नॉट, बट जो बर्ड ऑफ पैराडाइज होता है ना, आप उसको गूगल करके देखना, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब उसके कलर्ड विंग्स होते हैं. वेट अ मिनट, आई थिंक आई कैन एक्सट्रैक्ट द पिक्चर फॉर यू. सो हियर हाई गाइज, एंड आई हैव एक्सट्रैक्टेड द पिक्चर फॉर यू हियर. सो एज यू कैन सी, इसके जो पंख है देखो कितने ज़्यादा कलरफुल हैं, एंड यू नो दिस इज सच अ ब्यूटिफुल बर्ड. सो मुझे आपको यही दिखाना था. देखो हमें नॉलेज भी एक्सट्रैक्ट करनी है, हमें रट्टा नहीं मारना है, हमें नॉलेज भी एक्सट्रैक्ट करनी है. सो इफ़ यू वॉन्ट दीज काइंड ऑफ इंटरेस्टिंग टॉपिक, सब्सक्राइब टू आवर चैनल. ओके, सो गाइज मूविंग बैक टू अवर चैप्टर, बहुत फन कर लिया. अभी देखो यहाँ पे क्या है, हमने बर्ड ऑफ पैराडाइज देख लिया कि बर्ड ऑफ पैराडाइज क्या है. सो विद योर ब्रिलियंटली कलर्ड विंग्स, ये भी हमने देखा कि उसके बहुत ज़्यादा अच्छे विंग्स होते हैं, एंड ओवरसाइज्ड बिल्स फॉर ईटिंग मेक देम डिफरेंट फ्रॉम बर्ड्स वी कॉमनली सी इन इंडिया. कि जो ओवरसाइज्ड बिल्स, मैं आपको वो भी दिखाती हूँ. यहाँ पे देखो, सी हियर, सो ब्यूटिफुल. ओके सर, कमिंग बैक टू अवर चैप्टर. सो दीज बर्ड्स ऑल्सो मेक लाउड साउंड इन फॉरेस्ट, के बहुत ज़्यादा लाउड जो साउंड देते हैं ये फॉरेस्ट वगैरह में. एनिमल्स लाइक मंकी, स्लॉथ एंड एंट ईटिंग टैपरेस आर फाउंड हियर, ये सब मतलब फाउंड होते हैं यहाँ पे जो भी एनिमल्स वगैरह हैं. सो वेरियस स्पीशीज ऑफ reptiles, snakes वगैरह also thrive in these jungles, and crocodile, snake, pythons abound, and anaconda and boa constrictor are some of the species. ठीक है, and besides the basin is home for thousands of species of insects, the several species of fishes including flesh-eating piranha fish is also you know found in the river, and this basin is thus extraordinarily rich in wildlife and the variety of life that is found here. So now we will find out पीपल ऑफ द रेन फॉरेस्ट, के जो पीपल हैं यहाँ पे कौन से रहते हैं. सो पीपल ग्रो मोस्ट ऑफ देयर फूड इन स्मॉल एरियाज आफ्टर क्लियरिंग सम ट्रीज इन द फॉरेस्ट. वॉट हैपन्स, दे क्लियर ट्रीज इन द फॉरेस्ट एंड ग्रो विद योर क्रॉप्स और वट एवर देयर फील्ड्स इन दैट एरिया. एंड वाइल मैन हंट फिश अलॉन्ग द रिवर मोमेंट टेक केयर ऑफ क्रॉप, कि वो क्रॉप्स का मतलब खेतों का ध्यान रखती हैं, एंड जो मैन है हंट
एंड यू नो वो खाना वगैरह फाइंड आउट करते हैं. सो आई मेनली ग्रो टोबाकिया, पाइन एप्पल एंड स्वीट पोटैटो, क्योंकि ये सारे प्लांट्स वहीं पे ग्रो कर सकते हैं ट्रॉपिकल रीजन्स में. सो एज हंटिंग एंड फिशिंग आर अनसर्टेन, इट इज़ अ वुमेन हु कीप देयर फैमिलीज अलाइव बाय फीडिंग देम द वेजिटेबल्स दे ग्रो. सो दो हंटिंग आर अनसर्टेन के हो, एक दिन हो एक दिन ना हो, तो इसलिए जो मेन रोल है वो वुमेन का है, बिकॉज क्रॉप्स तो होने ही है. देखो क्रॉप्स तो होने ही है, इसीलिए जो वेजिटेबल्स हैं जो ग्रो करते हैं उस पर ज़्यादातर डिपेंडेंट होती है फैमिली. एंड दे प्रैक्टिस स्लैश एंड बर्न कल्चर, ठीक है. द स्टेपल फूड इज मैनियोक, यहाँ पे मेन फूड मैनियोक है. एंड द पटेटो, दे ऑल्सो इट क्वीन एंट्स एंड एग सैक्स, वो मतलब एंट्स वगैरह भी खाते हैं. येस, वो ये भी खा लेते हैं. कैश क्रॉप्स लाइक कॉफ़ी, मेज एंड यू नो ककोआ आर ऑल्सो ग्रोन हियर. मैंने आपको बताया था वो बहुत ही ह्यूमिड रीजन्स में ग्रो होते हैं ये सारे प्लांट्स. यू नो हमारे यहाँ पे आप लोग बोल सकते हो केरला वगैरह में, जो साउथ में जो रीजन्स रह जाते हैं उनमें ज़्यादातर ग्रो करते हैं. सो ये ज़्यादातर ह्यूमिडिटी वाले इलाकों में ग्रो करते हैं जो कैश क्रॉप्स हैं. सो द रेन फॉरेस्ट प्रोवाइड अ लॉट ऑफ वुड फॉर द हाउसेज, बिकॉज वहाँ पे मैंने आपको बताया था बहुत ज़्यादा घने जंगल होते हैं. सो सम फैमिलीज लिव इन थैच रूफ शेप लाइक बी हाइव. देर आर अदर लार्ज अपार्टमेंट लाइक हाउसेज कॉल्ड मल्लोका विद अ स्टीपली स्लैंटिंग रूफ. एंड लाइफ ऑफ द पीपल ऑफ द अमेजोन बेसिन स्लोली चेंजिंग, के जो पीपल वहाँ पे रहते हैं जो अमेजोन बेसिस में, जो भी ट्रॉपिकल रीजन में जो भी पीपल रहते हैं उनकी लाइफ धीरे धीरे चेंज हो रही है. इन ओल्डर डेज द हार्ट ऑफ द फॉरेस्ट could be reached only by navigating the river. So what happened के जो heart of the forest could only be reached by navigation the river, के river से ही वो reach किया जा सकता था. and 1970 the trans amazon highway made all the parts of rainforest accessible. के फिर क्या हुआ कि जो trans amazon highway बन गया, ठीक है, तो उसकी वजह से फिर क्या हुआ कि लोग आसानी से यहाँ से वहाँ जाने लगे and हर इलाके में वो जाके hunt वगैरह करने लगे. सो एयरक्राफ्ट एंड हेलीकॉप्टर आर यूज ऑल्सो फॉर रीचिंग वेरियस प्लेसेस, ठीक है, वो भी यूज होने लगे. एंड दिस इंडोजेनियस पॉपुलेशन वॉज पुश्ड आउट फ्रॉम द एरिया एंड फोर्स टू सेटल इन न्यू एरियाज. कि जो इंडोजेनियस मतलब जो फॉरेस्ट के अंदर भी हो रही थी ना ग्रो, वहाँ पर क्या हुआ उनको मतलब वहाँ से निकाल दिया गया एंड न्यू एरियाज में सेटल होना पड़ा. एंड वे आर दे कंटिन्यू टू प्रैक्टिस देअर डिस्टेंसिव वे ऑफ फार्मिंग, जो भी उनके वे होते हैं फार्मिंग में वो यूज़ करने लगे. ओके, सो स्लैश एंड बर्न, हमने यहाँ पे देखा ना स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर. तो बेसिकली ये है क्या कि स्लैश एंड बर्न इज़ अ वे ऑफ कल्टिवेटिंग लैंड वे ऑफ फार्मर्स क्लियर अ पीस ऑफ लैंड बाय स्लैशिंग और कटिंग डाउन ट्रीज एंड बुशेज. के कट कर देते हैं ट्रीज एंड बुशेज वगैरह को एंड जो फिर ये ट्रीज क्या होते हैं वो बर्न कर दिए जाते हैं. एंड फिर क्या होता है ये जो बर्न कर दिया जाता है वो न्यूट्रिएंट्स रिलीज कर देते हैं सॉइल में. वो बात अलग है कि पोल्यूशन भी रिलीज कर रहे हैं बट ये न्यूट्रिएंट्स रिलीज कर देते हैं सॉइल में. एंड जो क्रॉप्स हैं वो ज़्यादा मतलब फर्टिलिटी से ग्रो कर सकते हैं. एंड आफ्टर रिपीटेडली यूजिंग द पैच ऑफ लैंड द सॉइल लूजेज इट्स न्यूट्रिएंट्स. के ज़्यादा से ज़्यादा मतलब अगर आप उसको यूज़ करी जाओगे तो जो प्लांट सूख रहे हैं तो उससे न्यूट्रिएंट्स की मात्रा कम हो जाती है. एंड सो इट इज़ अबैंडन्ड, तो इसलिए उसको मतलब इलाके को यूज़ करके ऐसे ही छोड़ दिया जाता है. एंड देन दे क्लियर अनदर प्लॉट ऑफ लैंड टू प्लांट. तो ऐसे करके ट्रीज़ की भी मतलब डिफॉरेस्टेशन आप एक तरह की समझ सकते हो कि हो रही है. एंड इन द मीन टाइम यंग ट्रीज ग्रो इन द ओल्ड फील्ड. तो फिर क्या होता है कि इसी टाइम में जो ओल्ड फील्ड है जो जहाँ पे क्रॉप्स ग्रो नहीं कर पाए थे वहाँ पे ट्रीज ग्रो कर जाते हैं, ठीक है. एंड इन दिस वे फर्टिलिटी इज रिस्टोर्ड, ठीक है. हाँ एक अलग बात है कि जब वो बर्न करते हैं तब पॉल्यूशन ज़रूर रिलीज होता है बट इतना भी नहीं होता है. सो यही था आपका स्लैश एंड बर्न का मेथड. सो नाउ हम कहाँ पे थे, हाँ यहाँ पे. The development activities are leading to the gradual destruction of biological diverse rainforest. तो क्या होता है जो इनके जो activities हैं वो gradual मतलब क्या बोल सकते हो कि destruction cause कर रहे हैं जो biological जो rainforest है उनको destruction cause कर रहे हैं. क्योंकि it is estimated that a large area of rainforest has been disappearing annually in Amazon basin. क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया था इनके farming methods के लिए ये क्या करते हैं rainforest को clear करते हैं, इसीलिए ये बहुत मतलब डिप्लेटिंग हो रही है ट्रीज की इन द अमेज़न बेसिन. सो यू कैन सी दैट दिस डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट हैज़ मच वाइडर इम्प्लिकेशन. द टॉप सॉइल इज वॉश अवे एज द रेनफॉल एंड द लश फॉरेस्ट टर्न्स इनटू अ बैरन लैंडस्केप. के ऐसे करके मतलब लैंडस्केप सा फॉर्म कर जाता है. तो क्या होता है देखो पहले तो यहाँ पे क्रॉप्स वगैरह ग्रो करते हैं, फिर क्या होता है जब क्रॉप्स वगैरह ग्रो हो जाते हैं तो ये अबैंडन्ड कर दिया जाता है लैंड, जैसे कि मैंने आपको बताया था. तो ये लैंड ऐसा हो जाता है जिसकी टॉप सॉइल है वो मतलब करोड़ हो जाती है. लाइफ इन द गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन. तो देखो ये तो हो गया आपका अमेज़न बेसिन, ठीक है, ये होता है आपका अमेज़न बेसिन जो है आपका ट्रॉपिकल रीजन. नाउ
द ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर्स गंगा एंड ब्रह्मपुत्र टुगेदर फॉर्म द गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन। अभी देखो यहाँ पे दो आपको मेन दिए गए हैं, गंगा एंड ब्रह्मपुत्र जो आपके रिवर्स हैं उनसे एक इकट्ठा जो है बेसिन फॉर्म होता है गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन। एंड इंडियन सब कॉन्टिनेंट द बेसिन लाइज इन द सब ट्रॉपिकल रीजन। वो था ट्रॉपिकल रीजन, दिस इज द सब ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है। दिस इज सिचुएटेड बिटवीन 30 degrees एन एंड टू 30 degrees एन, 10 degrees एन टू 30 degrees एन के बीच में ये सिचुएटेड है, इतने लैटिट्यूड के बिटवीन ये सिचुएटेड है। एंड द ट्रिब्यूटरीज ऑफ द लिवर गंगा लाइक द घाघरा, द सन, द चंबल, द गंगटाक एंड द कोसी, द ट्रिब्यूटरीज ऑफ ब्रह्मपुत्रा ड्रेन। इट लुक्स लाइक एटलीस्ट इन फाइन नेम्स ऑफ सम ट्रिब्यूटरीज ऑफ द रिवर ब्रह्मपुत्रा। सो द प्लेन्स ऑफ गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा, द माउंटेन्स एंड द फुट हिल्स ऑफ द हिमालयाज एंड सुंदरबंस डेल्टा आर द मेन फीचर्स ऑफ दिस बेसिन। के यही इसके सारे मेन बेसिस हैं, फीचर्स हैं, ओके। एंड जो ऑक्सबो लेक्स हैं हमने जिसके बारे में पढ़ा था, तो ऑक्सबो लेक्स डॉट द प्लेन एरिया, ये ऑक्सबो लेक्स प्लेन एरिया में होते हैं यहाँ पे। एंड द एरिया इज डोमिनेटेड बाई मानसून क्लाइमेट, कि यहाँ पे क्या होता है मानसून क्लाइमेट रहता है। एंड द मानसून ब्रिंग्स रेन फ्रॉम द मिड जून टू मिड सितंबर, कि इस मंथ में यहाँ पे रेन होती है मिड जून टू मिड सितंबर, जून के मतलब मिडिल में एंड सितंबर के मिडिल में। एंड द समर्स आर हॉट एंड विंटर्स आर कूल, के जो समर्स हैं यहाँ पे हॉट होते हैं एंड विंटर्स जो हैं वो कूल होते हैं। एंड लुक एट मैप ऑफ इंडिया, फाइंड आउट द स्टेट्स एट विच गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन लाइज। एंड द बेसिन एरिया हैज़ वैरिड टॉपोग्राफी, सो द एनवायरनमेंट प्लेज अ डोमिनेंट रोल इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द पॉपुलेशन, कि जो यहाँ पे जो एनवायरनमेंट है वो इसकी पॉपुलेशन का जिम्मेदार है। एंड द माउंटेन एरियाज विथ स्टीप स्लोप्स हैव इनहॉस्पिटेबल टेरेन एंड देयरफॉर लेस नंबर ऑफ पीपल लिव इन द माउंटेन एरिया ऑफ गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन। तो यहाँ पे क्या है, जो गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन का जो एरिया है यहाँ पे बहुत कम लोग रहते हैं, बिकॉज जो माउंटेन एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा स्टीप होते हैं एंड इनहॉस्पिटेबल टेरेन, ओके। एंड द प्लेन एरिया प्रोवाइड्स द मोस्ट सुटेबल लैंड फॉर ह्यूमन हैबिटेशन। अभी माउंटेन्स में तो कम रहते हैं, बट द प्लेन एरिया इज मोस्ट सुटेबल फॉर ह्यूमन हैबिटेशन। एंड द सॉइल इज फर्टाइल, एग्रीकल्चर इज द मेन ऑक्यूपेशन ऑफ द पीपल, वेयर फ्लैट एरिया इज अवेलेबल टू ग्रो क्रॉप्स, द डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन ऑफ द प्लेन्स इज वेरी हाई, कि प्लेन्स में बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, सो दैट इज़ वाई द डेंसिटी ऑफ द पॉपुलेशन इज वेरी हाई, कि बहुत ज़्यादा घनी पॉपुलेशन है। एंड द मेन क्रॉप इज पैडी, पैडी मतलब राइस बोल सकते हो आप इसको। एंड सिंस द कल्टिवेशन ऑफ पैडी रिक्वायर सफिशेंट वाटर, राइस के लिए बहुत ज़्यादा वाटर रहता है, खास करके अगर आपके पेरेंट्स वगैरह फार्मर्स हैं तो आपको तो ये पता ही होगा कि पैडी के मतलब ग्रोइंग के लिए बहुत ज़्यादा पानी लगता है, सो रेनफॉल इज हाई। एंड यहाँ यहीं पे प्लेन रीजन्स में रेनफॉल का भी जो अमाउंट होता है वो हाई होता है, ठीक है। सो पॉपुलेशन डेंसिटी, सो व्हाट इज़ बेसिकली द पॉपुलेशन डेंसिटी, इट मींस द नंबर ऑफ पर्सन्स दैट लिव इन 1 square kilometer, कि ये जो आपका यूनिट है 1 square kilometer इसमें जितने लोग रहते हैं। द पॉपुलेशन डेंसिटी ऑफ उत्तराखंड इज 189, while the density of West Bengal is 1029 and that of Bihar is 1102. अभी देखो उत्तराखंड की मान लो पर स्क्वायर किलोमीटर की जो डेंसिटी है दैट इज़ 189, ठीक है। जो वेस्ट बंगाल की डेंसिटी है वो है 1029 विच इज़ वेरी यू नो हाई डेंसिटी। एंड जो 1102 डेंसिटी है ये किसकी है, बिहार की है, ओके, बिकॉज ये यूपी में सबसे ज़्यादा जो है पॉपुलेशन है, ओके। एंड वीट, मेज, सोरघम, ग्राम एंड मिलेट्स आर द अदर क्रॉप्स दैट आर ग्रोन, एंड कैश क्रॉप्स लाइक शुगर क्रेन एंड जूट आर ऑल्सो ग्रोन हेयर। एंड द बनाना प्लांटेशंस आर सीन इन सम एरियाज ऑफ द प्लेन, द बनाना प्लांटेशंस स्पेशली जो बनाना वगैरह ग्रो करते हैं वो यहीं पे ग्रो होते हैं। एंड इन वेस्ट बंगाल एंड असम टी इज ग्रोन इन प्लांटेशन, टी यहाँ की बहुत फेमस है। सिल्क इज प्रोड्यूस थ्रू द कल्टिवेशन ऑफ सिल्कवॉर्म इन पार्ट्स ऑफ बिहार, असम, इन माउंटेन्स एंड हिल्स वेयर द स्लोप्स आर जेंटी, क्रॉप्स आर grown in terraces. So the vegetation cover of the area varies according to the type of landform, के landform किस type का है उससे भी मतलब vegetation depend करती है उस पर भी। and अगर different type का landform है तो different type की vegetation होगी। For example in the Ganga and Brahmaputra plain tropical region deciduous trees grow करते हैं, जिसके बारे में हमने पढ़ा था, along with teak, साल and people, जो deciduous trees की examples हैं। the bamboo groves are common इन द ब्रह्मपुत्र प्लेन में, बैम्बू ग्रूव्स ग्रो करते हैं। द डेल्टा एरिया इज कवर्ड विद द
मैंग्रोव फॉरेस्ट, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे कहा क्या जा रहा है कि डिफरेंट डिफरेंट लैंडफॉर्म्स पे डिफरेंट डिफरेंट वेजिटेशन ग्रो करती है, ठीक है। कॉर्निफोरस लाइक पाइन एंड फिर कैन बी सीन द क्लाइमेट इन एंड स्लोप एंड स्टीप। तो सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो यहाँ पे ग्रो करते हैं, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। सो दिस वाज ऑल द एस्पेक्ट ऑफ इट कि जो प्रूव करना है कि डिफरेंट डिफरेंट वेजिटेशन डिफरेंट डिफरेंट लैंडफॉर्म में ग्रो करती है। एंड देयर इज़ अ वैरायटी ऑफ वाइल्ड लाइफ इन दिस बेसिन। देखो बहुत ज़्यादा वाइल्ड लाइफ फाइंड आउट होती है यहाँ पे, जो एलिफेंट्स हैं, टाइगर हैं, ट्री मंकी यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉमन है। वन हॉर्न राइनोकॉर्न राइनोसोरस जो एक्सटेंशन की थोड़ी सी थोड़ी सी उनकी एक्सटेंशन भी हो रही है एंड यहाँ पे फाइंड आउट होते हैं ब्रह्मपुत्रा प्लेन में। एंड इन द डेल्टा एरिया बंगाल टाइगर, क्रोकोडाइल, बंगाल टाइगर जो एक्सटेंशन पे है, ठीक है, वेस्ट बंगाल में बंगाल टाइगर फाइंड आउट हो, तो बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पे वो एनिमल्स भी फाइंड आउट होते हैं जिनकी एक्सटेंशन होने वाली है, जो एक्सटेंशन की कगार पे हैं। एंड द मोस्ट पॉपुलर वराइटीज़ ऑफ द फिश आर रूहू, कैटला एंड हिल्सा जो यहाँ पे मेनली होती हैं फिशेस। फिश एंड राइस इज़ द स्टेपल डाइट ऑफ द पीपल लिविंग इन द एरिया। ओके ओके सो हियर इट इज, ये भी हम लोग पढ़ ही लेते हैं, आई डोंट नो व्हाट इट इज। सो बिनोद इज अ फिशरमैन लिविंग इन द माटवली माउन विलेज ऑफ बिहार। तो बेसिकली क्या है, बिनोद है फिशरमैन है, ठीक है, वो यहाँ पे लिव करता है एंड ही इज़ अ हैप्पी मैन टुडे विद एफर्ट्स ऑफ द येलो फेलो फिशरमैन रविंदर किशोर राजीव एंड अदर्स। ही क्लीन द मोन और ऑक्सबो लेक, डिफरेंट वराइटीज ऑफ फिश। एंड ये इतना इम्पॉर्टेंट नहीं, हमें ये रीड करने की ज़रूरत नहीं है। द गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन है सेवरल बिग टाउन्स इन सिटीज़ के, जो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन है ना बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पे बिग बिग टाउन्स फाइंड आउट होते हैं। वाराणसी अलॉन्ग द रिवर गंगा, वाराणसी भी एक बहुत बड़ी सिटी है, वहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्रा मतलब रिवर गंगा के मतलब बेसिन पे सॉरी शोर पे बनी हुई है, किनारे पे बनी हुई है, ठीक है। एंड लाइक अलाहाबाद, कानपुर, वाराणसी, लखनऊ, पटना, कोलकाता, ये सारी सिटीज़ यहाँ पे होती हैं। एंड ऑल विद द पॉपुलेशन ऑफ मोर देन 10 लाख आर लोकेटेड अलॉन्ग द रिवर गंगा एंड द वेस्ट वाटर फ्रॉम दीज टाउन्स एंड इंडस्ट्रीज इज डिस्चार्ज इनटू रिवर, दिस लीड्स टू द पोल्यूशन ऑफ द रिवर्स। अभी क्या होता है, देखो यहाँ पे बहुत सारी बिग सिटीज़ हैं, अभी आपने कैंपेन भी एक चलाया गया था गंगा को साफ रखने के लिए, तो फिर क्या होता है जो यहाँ पे सिटीज़ का जो भी गंद वगैरह है यहाँ पे मतलब फेंक दिया जाता है, रिवर्स में फेंक दिया जाता है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इन रिवर्स का पोल्यूशन हो रहा है। इसीलिए दिस इज़ रियली वेरी डिफिकल्ट मैटर। सो ऑल द 4 वेज ऑफ ट्रांसपोर्ट आर वेल डेवलप्ड इन द गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन के, जो भी वाटरवेज, एयरवेज सारे कुछ है ये बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है इस एरिया में। एंड इन द प्लेन एरियाज द रोडवेज एंड रेलवेज ट्रांसपोर्ट द पीपल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, के रोडवेज एंड रेलवेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। एंड द वाटरवेज is an effective means of transport particularly along the river, Kolkata is an important port on the river Hooghly, ki river jo hai Hooghly, Kolkata important port, port matlab jo bhi jahan pe ships vagera aati hain, theek hai, wo port ho gaya, to ye important port hai river Hooghly ke kinare pe. The plain area also has a large number of airports, airports bhi zyada tar plain area mein hote hain. Tourism is another important activity of the basin, Ganga Brahmaputra basin pe kafi sare matlab aise cities vagera hain, kafi sare aise टूरिस्ट अट्रैक्शंस है जो अट्रैक्ट करते हैं लोगों को, ताजमहल ऑन द बैंक्स ऑफ रिवर यमुना एंड आगरा, अलाहाबाद ऑन द कॉन्फ्लुएंस ऑफ रिवर्स गंगा एंड यमुना, बुद्धिस्ट टुप्पाज इन उत्तर प्रदेश एंड बिहार, लखनऊ विद इमामबाड़ा, असम विद काजीरंगा, ये सारी प्लेसेस ना बहुत ज़्यादा मतलब वो है पॉपुलर हैं। आप लोग मुझे कमेंट्स में बता सकते हो इनमें से कौन सी प्लेस आप विजिट करके आए हो। ओके सो मानस विद वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज एंड अरुणाचल प्रदेश विद द डिस्टिंक्ट ट्राइबल कल्चर आर सम ऑफ द प्लेसेस वर्थ अ विजिट, कि वहाँ पे आपको ज़रूर जाना चाहिए, अगर आप गए हुए हो तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। ओके सो आई थिंक इतनी जल्दी अच्छा चैप्टर खत्म हो गया हमारा। सो आज की वीडियो बहुत लंबी हो गई है, सो आई विल बी इन द नेक्स्ट चैप्टर। बाय बाय।